ये मॉइस्ट चॉकलेटी केक सिर्फ 4 से 5 मिनट में आप माइक्रोवेव में रेडी कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक बाउल में 1/4 कप ऑयल, आधा कप चीनी जो कि मैंने मिक्सर में ग्राइंड की है, अच्छी तरह से विस्क करें और फिर इसमें आधा कप दही शामिल करें जो कि मैंने अंडे की जगह शामिल की है। अच्छी तरह विस्क करके इसमें 3/4 कप मैदा ऐड करें, 1/4 कप कोको पाउडर, हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और 1/4 टी स्पून बेकिंग सोडा ऐड करें, मिक्स कीजिए, 1/4 कप मिल्क ऐड कीजिए और फिर आपने इसको माइक्रोवेव से बॉल में बैटर को ऐड करना है। फिर 4 से 5 मिनट आपने इसको माइक्रोवेव करना है एंड सॉफ्ट मॉइस्ट एंड गोई केक इज रेडी। केक को सिंपली मिल्क चॉकलेट से डेकोरेट किया है मैंने। ट्राई दिस रेसिपी।